अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल पॉट्स ऑफ फ्यूजन बाय यूसरा ज़ाकिर। और आज हम बना रहे हैं मसाला कलेजी फ्राई। मसाला कलेजी फ्राई बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में 1/4 कप ऑयल शामिल करेंगे। उसमें हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करके उसको मिक्स कर लेंगे। 2 मिनट अदरक लहसुन सौते हो जाने के बाद उसमें हाफ़ kg कलेजी शामिल कर देंगे और कलेजी को वाइट होने तक पका लेंगे। कलेजी वाइट हो जाने के बाद उसमें 2 टीस्पून साबुत धनिया, 2 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, इन सबको डाल के मिक्स कर लें। जाने के बाद उसमें 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें 2 टीस्पून ज़ीरा शामिल करें। अब कलेजी को अच्छे से पका लें और आखिर में नमक शामिल कर दें। नमक आखिर में इसलिए शामिल किया जाता है ताकि कलेजी हार्ड ना हो जाए। अब ऊपर से चॉप किया हुआ हरा धनिया शामिल करें। मज़ेदार मसाला कलेजी फ्राई तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचें। वीडियोस को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। जज़ाकल्लाह।